तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हम सभी की पसंदीदा, जिस चाय को पीने के लिए हम दूर दूर तक चले जाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम लेंगे 1 कप पानी। अब यहाँ पानी में आने देंगे बिल्कुल बढ़िया से उबाल। तो एक लेते हैं क्रशर और क्रशर में डालते हैं अदरक का 1 टुकड़ा और 2 हरी इलायची। 2 कप चाय के लिए इतनी मात्रा बहुत है। इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे हमारे अदरक और इलायची जो भी हमने कूट कर रखे थे। तो जिस कप से हमने पानी लिया उसी कप से हम इसमें डालेंगे दूध। दूध कच्चा या उबला हुआ जो